हाय फ्रेंड्स, आजकल मौसम चेंज हो रहा है और जिसकी वजह से कोल्ड कफ आम बात हो गई है। तो मेरा गला ख़राब हो गया है और मुझे छींकें आ रही हैं और कफ आ रहा है। तो मैं अपने लिए एक छोटी सी शॉट बना रही हूँ। मैंने उसके लिए, वैसे हमें ड्राई जिंजर लेना है, पर मैंने थोड़ा सा जिंजर कद्दूकस कर लिया है, उसमें ये डालना है और थोड़ा सा शहद। शहद आप कोई सा भी ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। अपने स्वाद के अनुसार जिंजर लेना है ताकि थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आए। पर मुझे शुगर है फ्रेंड्स, मैं ज़्यादा शुगर हनी नहीं लूँगी। उसके बाद आपको ये लेना है, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ा सा डालना है इसमें, और थोड़ी सी काली मिर्च, स्वाद थोड़ी सी बिल्कुल, ठीक है। और हमें हल्दी लेनी है। हल्दी मैंने इसमें मसालेदार वाली ली है, आप चाहे तो अलग से भी एक मंगा के रख सकते हैं और इसमें डाल देंगे। और मैंने अपने इसमें हॉट प्लेट में पानी गर्म कर लिया है और 1 कप पानी इसमें डाल देंगे। आप देख रहे हैं पानी उबल रहा है और ये मैंने इसमें डाल दिया, क्योंकि फ्रेंड्स मुझे दवाई बिल्कुल सूट नहीं करती है और जब मैं ये बाहर की दवाइयाँ खाती हूँ तो मुझे चक्कर आने लगते हैं, और ये सब चीज़ें हमारे किचन में मिल जाएंगी। तो आपको ये दिन में 2 बार या 3 बार लेना है गर्म पानी के साथ। तो आप देखेंगे आपके कफ में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। आपको दही का सेवन नहीं करना है, चावल नहीं खाने हैं और एसी में भी नहीं बैठना। और जितनी बार भी पानी पिए तो आप गुनगुना पानी पिए, उससे आपको गले पे रिलैक्स मिलेगा। राधे राधे। और आज नाग पंचमी है, आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं नाग पंचमी की। भोले बाबा सबकी रक्षा करें। शुक्राना।